बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट पर सदर बार सियालकोट ने फ़्लड रिलीफ कमेटी तश्कील दी। मेरी सदर बार सियालकोट से एक और गुजारिश है कि एक बैंक अकाउंट नंबर मुख्तस कर दें ताकि जो भी चाहे उसमें मुतासरा ख़ानदानों के लिए रकम जमा करवा सकें। लोग सैलाब से मुतासर हैं, उनसे ज़्यादा इस वक्त हमारा इम्तिहान है, जिनको अल्लाह ताला ने किसी हद तक महफूज रखा हुआ है, कि हम उनकी बढ़ चढ़ कर मदद करें। अल्लाह ताला हम सब पे अपना रहम करे और सैलाब ज़दगान भाइयों की मदद करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन।